नमस्कार दोस्तों, मैं प्रेमनाथ और आप लोगों का हमारे YouTube चैनल जड़ी बूटी का देसी नुस्खा में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे बालों का झड़ना। दोस्तों आज हम उसी के बारे में बात करेंगे कि बालों का झड़ना कैसे रोके। दोस्तों एक छोटी सी औषधि का नाम बता रहा हूँ मैं, उस औषधि का इस्तेमाल करके हम अपने बालों का झड़ना बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। तो दोस्तों अपने बालों को घना करने के लिए और बालों झड़े हुए बालों को दोबारा से उगाने के लिए और बालों को झड़ते हुए बालों को रोकने के लिए एक छोटी सी औषधि बता रहा हूँ, जिस औषधि का इस्तेमाल करके आपको बिल्कुल उससे निजात मिल जाएगा आपके बालों के झड़ने से लेके बालों के उगने तक का। तो दोस्तों आपको करना क्या है कि आपको पता है कि हमारे पूरे भारतवर्ष में नीम जो होती है, नीम का पेड़ वो देखने को मिलता है पूरे भारतवर्ष में, नीम का पेड़ हमारे पूरे इंडिया में, और दोस्तों बैर का भी पेड़ हमारे पूरे भारतवर्ष में देखने को मिलता है। तो इन्हीं दोनों औषधियों से आपको अपने बालों के झड़ने को रोकना है। तो दोस्तों आपको करना क्या है, 4 से 5 बैर का फल लेके आओ और 5 से 10 ग्राम की मात्रा में आपको नीम के पत्ते ले लेने हैं। नीम के पत्ते दोनों को बारीक पीस लेना है, पीस के उसका पेस्ट बना देना है, बारीक पीस के उसका पेस्ट बना देना है और अपने बालों के जड़ों में लगाना है। आपको पेस्ट बना लेना है, पेस्ट बनाने के बाद आपको अपने बालों के जड़ों में लगाना है उन्हीं पेस्ट को। दोस्तों आपको यकीन नहीं होगा कि 2 से 3 बार अगर आप इसके पेस्ट को लगा लेते हो आपका बाल झड़ना बिल्कुल बंद हो जाएगा और आपका बाल बिल्कुल काला हो जाएगा और आपका बाल घना होने लग जाएगा, जो झड़ा हुआ बाल है वो उगने लग जाएगा, आने लग जाएगा। तो दोस्तों जिस प्रकार से आपको बताया गया बिल्कुल सेम उसी प्रकार से आपको इसका इस्तेमाल करना है। 1 महीने में आप 3 से 4 बार कर देते हो तो 1 महीने में आपका बिल्कुल बाल झड़ना बिल्कुल बंद हो जाएगा और आपके बाल बिल्कुल काले हो जाएंगे। हल्का फुल्का जो सफ़ेद रहते हैं थोड़ा नॉर्मल वाला, वो बिल्कुल काला हो जाएगा और आपका बाल बिल्कुल घना हो जाएगा। तो दोस्तों ऐसी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे अगली नेक्स्ट वीडियो लेके, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।